एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल शॉपिंग विद पूनम DIY हैक्स। फ्रेंड्स, हम कई तरीके के डिनर सेट परचेज करते हैं। ग्लास का करते हैं, मेलामाइन का, स्टील का, प्लास्टिक का भी करते हैं। लेकिन सब में सबसे ज़्यादा जो ड्यूरेबिलिटी होती है वो एक स्टील डिनर सेट की ही होती है। जो ग्लास का डिनर सेट होता है वो भी बहुत अच्छा होता है, देखने में भी बहुत क्यूट लगता है और उसमें जो मेहमान नवाजी की जाती है वो भी एक अलग अंदाज में ही होती है। लेकिन वो इतना डेलिकेट भी होता है कि वो ज़रा सा हाथ से छूटा और टुकड़े टुकड़े हो गया। सेट खराब होने के साथ साथ आपका नुकसान भी हो जाता है। और जो मेलामाइन और प्लास्टिक के डिनर सेट होते हैं वो एक टाइम के बाद उनकी हालत ऐसी ख़राब हो जाती है कि आप उनमें खाना खाना भी पसंद नहीं करते हो। एक स्टील का डिनर सेट ही ऐसा होता है कि वो लाइफ टाइम तक चलता है। हमारी दादी नानी और हमारी मम्मी के टाइम के जो बर्तन थे आज की डेट में भी वो हमें देखने को मिलते हैं। मैं अपनी अगर मम्मा से पूछती हूँ तो वो कम से कम 20 साल 20-25 साल तो बताती हैं, और दादी नानी के ज़माने का तो पता नहीं 35 या 40 साल भी हो सकते हैं। तो इसमें कोई अचंभे वाली बात नहीं है, क्योंकि अगर अच्छी क्वालिटी की स्टील है तो वो लाइफ टाइम तक ही चलती है। फ्रेंड्स, एक ऐसे ही गुड लुकिंग और ड्यूरेबल डिनर सेट की अनबॉक्सिंग और रिव्यूज़ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। चलिए इसे ओपन करते हैं। ये डिनर सेट का बॉक्स है। इसकी मैं ये अपर जो पैकेजिंग है इसे काट चुकी हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम लगता है काटने में। और ये जो है ये इनवॉइस है और इसको मैं हटा देती हूँ। फ्रेंड्स, ये S&B का क्लासिक ग्लोरी डिनर सेट है। ये 61 पीसेस के साथ आता है। ये रस्ट प्रूफ भी होता है, डबल टोन लेजर डिजाइन्स के साथ होता है। कि मीन्स आप ये जो प्लेट्स के अंदर और जितने भी ये बर्तन हैं इन सब आपको जो फ्लोरल डिजाइन दिख रहा है ये लेजर डिजाइन है जो कि डबल टोन में है। इसका जो स्टील ग्रेड है वो 202 SS का है। वैसे 200 ग्रेड की भी 200 SS ग्रेड की भी काफ़ी अच्छी स्टील मानी जाती है, लेकिन अगर ये 202 का है तो इसे और भी एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाती हैं कि ये और भी अच्छी क्वालिटी का होगा। तो चलिए इसे हम ओपन कर लेते हैं। इसको हमने ओपन कर लिया। अब मैं आपको सारी चीज़ें दिखाती जा रही हूँ इसके अंदर क्या क्या है। ये 6 लोगों के लिए डिनर सेट है, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें आपको 6 में मिलेंगी। 6 ग्लास, 6 प्लेट, 6 वाटर प्लेट, 6 फुल प्लेट, स्पून का, फॉक का, सब 6 मिलेंगे। फ्रेंड्स, इस डिनर सेट में जितनी भी यूनिट है मैं आपको एक एक करके दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर ये फुल प्लेट मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये कितनी अच्छी फुल प्लेट है। प्लेट का जो साइज़ है काफ़ी अच्छा है, और ये आप देख रहे हैं जो भी फ्लोरल डिज़ाइन है वो भी कितना क्यूट है। और आप इसमें कि जो मिरर फिनिशिंग है वो तो कितनी प्यारी लग रही है। इस प्लेट की जो थिकनेस है वो भी काफ़ी अच्छी है। मीन्स कि इसे हल्की नहीं कह सकते, ये बहुत ज़्यादा भारी नहीं, बहुत हल्की नहीं, मीडियम है। मीडियम से भी काफ़ी अच्छी थिकनेस है। आप इसको ऐसे ऐसे नहीं कर सकते। इस तरीके से ये प्लेट जो है मुझे बहुत प्यारी लग रही है। ये देखिए, अगर इस तरीके से ये जो भी डिज़ाइंस हैं या प्लेट्स हैं आपको मैं और क्लोजली ले जाके दिखा देती हूँ। चलिए फ्रेंड्स, ये तो 6 प्लेट्स हो गई। मैं और इसके अंदर क्या क्या है वो भी दिखा देती हूँ। फ़िलहाल ये 3 प्लेट्स हैं। ये और भी 3 प्लेट्स हैं। ये 3-3 के सेट में इन्होंने अलग अलग पैकेजिंग में रखा है। ये 6 प्लेट्स हो गई। ये एक राइस ट्रे है। ये देखिए कितनी प्यारी है ये। फ्रेंड्स, राइस ट्रे के साथ साथ आपकी टी ट्रे और ग्लास ट्रे की तरह जो भी पानी के ग्लास हम रखने के लिए जो ट्रे लेते हैं उसका भी काम करेगी। ये 2-in-1 ट्रे की तरह काम करेगी। और ये भी काफ़ी थिक है। मीन्स कि आपके इनके जो बर्तन है ना वो थिक हैं। ऐसा नहीं हल्की क्वालिटी है, हल्की क्वालिटी बिल्कुल नहीं है, काफ़ी थिकनेस के साथ है। और ये जो डिज़ाइन है ये तो इनकी बस USB की तरह है। इस डिज़ाइन से जो बर्तन का लुक है वो और ही डिफरेंट हो गया है, इतना ब्यूटीफुल हो गया है कि मुझे ये बहुत पसंद आ रहा है। इस ट्रे को भी रख देते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। जो मैंने अभी दिखाया वो फुल प्लेट थी, ये क्वार्टर प्लेट है और क्वार्टर प्लेट का भी साइज़ काफ़ी बड़ा है। मीन्स कि ये 6 इंच के बराबर है।
ये देखिए मेरी सारी फिंगर्स इसमें आ रही हैं, तो ये काफ़ी बड़ा साइज़ है। ये भी उतनी ही प्यारी है जितनी फुल प्लेट थी। ये भी 6 प्लेट ही हैं। ये सारे जो भी बर्तन हैं एक एक करके मैं बाद में देखूंगी अगर कहीं कोई स्क्रैचेस या कोई और प्रॉब्लम है। वैसे मुझे इसमें कोई भी ऐसा दिख नहीं रहा है, सारे क्लीन बर्तन हैं कि ये कोई डिफेक्टिव बर्तन नहीं दिख रहा। अगर हुआ तो मैं इसकी रिप्लेसमेंट या रिफ़ंड भी करा सकती हूँ। फ्रेंड्स ये ग्लास है, 300 से 350 ml पानी आने वाला है, मीन्स कि ये अच्छा खासा क्वांटिटी में पानी आएगा। और इसका जो इसकी जो मुँह की चौड़ाई है वो काफ़ी अच्छी है। अक्सर जो हमारे ग्लासेस होते हैं उनकी मुँह की चौड़ाई थोड़ी कम होती है, तो उसमें कभी कभी जिसका मोटा हाथ होता है वो नहीं जा पाता। खासकर मेरे घर में ऐसा है, मेरी आंटी जो बर्तन साफ़ करती हैं उनका थोड़ा सा मोटा हाथ है और उनका हाथ मेरी घर के जो ग्लास हैं उसमें नहीं जाता है। तो मुझे उनकी हेल्प लेने के बावजूद भी दिन में कई बार मुझे ग्लासेस साफ़ करने होते हैं कि मीन्स कि मैं उनकी हेल्प भी लेती हूँ, उसके बावजूद भी मुझे सारा दिन ये ग्लास कम से कम 5 से 6 बार मुझे साफ़ करने ही पड़ते हैं। तो उस पर्पज़ से ये मेरे लिए काफ़ी अच्छा रहा कि कम से कम आंटी का हाथ चला जाएगा इसके अंदर। तो ये और काफ़ी अच्छा है, इसके ग्लास का वेट भी और इसकी थिकनेस सब कुछ ओवरऑल काफ़ी अच्छा है, मुझे ये बहुत पसंद आया है। इससे पहले भी फ्रेंड्स मैंने स्टार सीरीज से इसी ब्रांड का 2 बार डिनर सेट मंगाया था जो 102 पीसेस का था, लेकिन उनकी पता नहीं क्यों क्वालिटी हमेशा ग्लासेस में इतनी प्रॉब्लम होती थी। ग्लास के अंदर स्क्रैचेस होते थे, प्लेट्स में होते थे। अभी तक मुझे कोई भी डिनर सेट बेटर क्वालिटी का नहीं मिला। इस बार फर्स्ट टाइम मुझे इतनी बेटर क्वालिटी का डिनर सेट मिल रहा है। आई थिंक ये पूरा अच्छा ही जाएगा। ये जो डिनर सेट है इसे मैंने अमेजोन से परचेज़ किया है, कि जो प्राइस थी 2200 रुपये में मैंने परचेज़ किया है। फ़िलहाल करेंट रेट फ्रेंड्स इसका 3000 के आसपास है। मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि इनके जो प्राइसेस होते हैं वो हमेशा अप डाउन होते रहते हैं। और मेरा क्या होता है, जब कोई डील आती है उस टाइम मैं परचेज़ करती हूँ तो काफ़ी अमाउंट बच जाता है। अब सोचिए ये मैंने 2200 रुपये में परचेज़ किया है और इस टाइम 3000 रुपीज़ का है, तो सोचिए 800 रुपये काफ़ी मायने रखते हैं। अगर मैं कहीं इसमें इन्वेस्ट करूँ तो इन फ्यूचर मुझे काफ़ी फ़ायदा होगा। तो इस पर्पज़ से तो जब भी आपको कहीं अभी बेटर डील लगती है, अभी जैसे अभी फिर से 3000 रुपीज़ हो गया, से न्यू ईयर आया था उस टाइम मैंने परचेज़ किया था। फिर से कोई ना कोई ओकेजन आएगा, कोई ना कोई फेस्टिवल आएगा, उस टाइम इनके रेट्स डाउन हो जाते हैं और कुछ ऑफर्स भी आते हैं, कुछ बैंक क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग कुछ ना कुछ आता रहता है। उस टाइम ये आपको काफ़ी रीजनेबल पड़ता है। इस टाइम मुझे सिर्फ 2200 रुपये में पड़ा है और ये काफ़ी रीजनेबल है। इतने सारे जो भी बर्तन है 61 पीसेस का है और ये सारे आपकी रिक्वायरमेंट फुलफ़िल करता है। ऐसा नहीं कि आपके कुछ बर्तन रह गए, कुछ नहीं रहे, आपकी जो डिनर सेट की रिक्वायरमेंट पूरी करता है। तो चलिए, ये ग्लास भी काफ़ी अच्छे निकले हैं। ये पूरे 6 ग्लासेस हैं। के अंदर ये कटोरी हैं सारी। सबसे पहले मैं आपको ये छोटी सी कटोरी दिखा देती हूँ। ये देखिए चटनी कटोरी है प्यारी सी, ये भी आपको 6 की क्वांटिटी में मिलेंगी। ये सब्जी के लिए कटोरी है और ये हलवा प्लेट है। तो फ्रेंड्स हलवा प्लेट तो ठीक है, लेकिन ये जो सब्जी के लिए कटोरी है आपके लिए शायद किसी के लिए थोड़ी छोटी हो सकती है। अगर खाने में वैरायटी है तो उस टाइम सही है। इसमें तरी वाली सब्जी हो गई, इसमें सूखी सब्जी रख लीजिए आप और इसमें चटनी रख लीजिए, तो उस हिसाब से ये ठीक है। लेकिन अगर आप सिर्फ एक सब्ज़ी के ऊपर अगर आप सोचें कि इसमें हम सिर्फ एक सब्ज़ी के साथ खाना खाएं तो ये थोड़ी छोटी रह जाएगी। तो आप देख लीजिए, अगर आपकी ये रिक्वायरमेंट को फुलफ़िल करता है तो आप इसे बाय करिएगा और अगर नहीं करता तो इट्स ओके। लेकिन मेरी ये रिक्वायरमेंट को फुलफ़िल करता है, क्योंकि अगर मुझे वैरायटी में खाना बनाना है उस टाइम ये काफ़ी सही रहेगी। इतनी क्वांटिटी में ही खाना डलता है, आप ज़्यादा बड़े बड़े कटोरीज में नहीं डाल सकते। रही बात बड़ी कटोरी की कि अगर आप एक सिंगल दाल या सब्जी पका रहे हो और उसको डाल के खाओगे, बड़े साइज़ की मेरे पास कटोरियाँ हैं तो मेरी ये रिक्वायरमेंट फुलफ़िल हो जाती है। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो इसमें भी कोई इशू नहीं है। आप मार्केट से 6 कटोरी बड़े साइज़ की मिल जाती हैं और ऐसे ही डिज़ाइंस की भी मिल जाएगी आपसे मिलती जुलती, तो वो रिक्वायरमेंट फुल हो जाती है। क्योंकि ये डिनर इतना अच्छा है कि मैं सिर्फ एक
इसकी थोड़ा सा साइज़ छोटा होने की वजह से मैं इस डिनर सेट को वापस नहीं करूँगी। और वैसे भी देखा जाए ये डिनर सेट के हिसाब से बिल्कुल छोटी नहीं है। जब कई वैरायटी में खाना होता है उस टाइम तो इतनी ही साइज़ की जो कटोरियाँ होती हैं वही सही रहती हैं। और ये चटनी कटोरी तो इतनी प्यारी है, ये देखिए। लेकिन हाँ, इस पर लेज़र डिज़ाइन नहीं है, मैं आपको पहले ही बता देती हूँ। बाकी सब पर आपको ये लेज़र डिज़ाइन मिलेगा। ये सारी हलवा प्लेट्स पे आपको लेज़र डिज़ाइन दिख रहा है, ये देखिए। कटोरी हैं, इनके अंदर भी आपको ये लेज़र डिज़ाइन दिखेगा। फ्रेंड्स, ये स्पून है, ये जो टेबल स्पून होती है ये वो वाली स्पून है। और इसकी जो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। मीन्स कि मैं इतनी अच्छी क्वालिटी एक्सपेक्ट कर नहीं रही थी इतने कम प्राइस में। ये देखिए कितनी थिक है, ये आप देख सकते हैं, थिक है, मजबूत है, इजीली मुड़ भी नहीं सकती। इस काफ़ी अच्छी, वेट भी काफ़ी अच्छा है। मीन्स कि आप बहुत ज़्यादा वेट नहीं है कि आप थक जाओ। और ये बहुत हल्की नहीं है, बहुत अच्छी स्पून मिल रही है। ये भी आपको 6 स्पून्स मिलेंगी। फ्रेंड्स, ये फोक्स मिल रहे हैं, ये भी 6 फोक हैं। और ये देखिए, ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और हर एक यूनिट के ऊपर इस पे ब्रांड का नाम भी देखिए, यहाँ पे ब्रांड का नाम भी लिखा हुआ है, आपको उल्टा दिखाई देगा ये। तो ये 6 फोक हो गए। फ्रेंड्स, ये 6 टीस्पून है, जो कि ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की हैं। मीन्स कि मेरा तो मन खुश हो गया इनको देख के कि इतने प्राइस में अगर इतनी अच्छी क्वालिटी मिल रही है, मैंने एक्सपेक्टेशंस नहीं की थी। बहुत अच्छी हैं फ्रेंड्स। ये भी 6 टीस्पून है। ये देखिए, ये दो आपको बिग सर्विंग स्पून मिल रही हैं। आप देख सकते हैं कितना बड़ा साइज है, काफ़ी सुंदर है ये भी। ये देखिए, आपको एक और सर्विंग स्पून मिल रही है, लेकिन ये कुछ इस तरीके का है। और ये कितना क्यूट लग रहा है, ये देखिए। स्मॉल सा चमची या चमचा कुछ ऐसा ही होता है। मीन्स लोकल लैंग्वेज में तो उसे चमचा ही बोलते हैं। तरी वाली कोई सब्जी सर्व करते हो उस टाइम ये बहुत अच्छा रहेगा। ये 3 सर्विंग बाउल है, एक स्मॉल, एक मीडियम और एक बिग। मैं आपको तीनों दिखा देती हूँ। ये देखिए, इस पर भी देखिए ये लेजर डिजाइन बना हुआ है। और ये कितना प्यारा लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। और ये देखिए, ये मीडियम साइज़ का है। ये देखिए, इस पर भी ये लेजर डिजाइन है। और ये काफ़ी बड़े साइज़ का है। तो आप बिग साइज़, मीडियम साइज़ एंड स्मॉल साइज़ इस तरीके से आप रख सकते हैं। ये इसकी लिड्स हैं, ये इसकी लिड है। बिग साइज़ का, ये मीडियम और ये स्मॉल। और इनके ये जो सर पे जो कैप लगना है, मैं इनको लगा के आपको दिखा देती हूँ। मैं ये स्क्रू पहले से ही इसमें लगा हुआ है, तो इसको आपको खोलना पड़ेगा। और इस स्क्रू को आप अंदर की साइड से ऐसे फिक्स कीजिए और इसको ऊपर से ऐसे घुमा दीजिए, उल्टा करिए और इसको स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से आप इसको कस दीजिए। ये देखिए, ये कस गया, हो गया। अच्छे से पकड़, ये अच्छे से पकड़ में आ रहा है। ऐसे ही हम इन सबको भी लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये सारे पीसेस 61 पीसेस थे। मैं आपको एक एक करके दिखा चुकी हूँ। और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी के आए हैं, क्योंकि मैंने इसको कई बार स्टार सीजर से परचेज किया, लेकिन हर बार उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती थी, मुझे वो वापस भेजना पड़ता था। फिर इस बार अभी मैंने जो इसे परचेज़ किया फ्रेंड्स, मैं बहुत मीन्स कि मुझे आप 2200 रुपये में और इतनी अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट आपके घर बैठे आ जाता है। आप ऑर्डर कीजिए और आपके 1-2 दिन में डिलीवरी मिल जाती है। वैसे मेरे पास प्राइम मेम्बरशिप है, तो अधिकतर मेरी जो डिलीवरी होती हैं वो मुझे सेकेंड डे ही मिल जाती हैं। एक आधी कोई डिलीवरी होगी जो मुझे 1 दिन बाद या 2 दिन बाद मिले, लेकिन मुझे नेक्स्ट डे ही मिल जाती है। फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा होता है प्राइम मेंबरशिप का। अगर आप मेंबर हैं तो इस पर आप प्राइम वीडियो भी देख सकते हैं और
ये जितनी भी डिलीवरी चार्जेस हैं ये वेव ऑफ हो जाते हैं, आपको नहीं देने पड़ते। जितनी भी लेटेस्ट मूवी आती हैं वो सब आप देख सकते हो प्राइम वीडियो पर। चलिए फ्रेंड्स, मैं इनको हटा देती हूँ और इनको मैं अच्छे से सेट करके आपको एक बार और फाइनल लुक दिखा देती हूँ। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये मैंने अपनी पूरी जो भी डाइनिंग टेबल थी उस पर ये पूरा डिनर सेट लगा दिया है। अभी खाना नहीं डाला, लेकिन ये मैंने अब फिर भी एक जो खाने की तैयारी होती है जिस तरीके से, मैंने उसी तरीके से इस डिनर सेट को लगा दिया है। ये देखिए, इसमें एक हलवा प्लेट, एक वेजिटेबल कटोरी और एक ग्लास, और ये चटनी कटोरी है। ये देखिए, इसमें ये 3-3 स्पून्स हैं। अगर आपके खाने में वैरायटी है और आप इसमें डालते हो तो ये देखिए खाना भी कितना प्यारा लगेगा और ये दिखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। खाना डाल के जब इसमें खाएंगे तो आप सोच सकते हैं कितना अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा, आपके घर में अगर गेस्ट आते हैं तो उनको भी अच्छा लगेगा। और ये सिर्फ देखिए 2200 रुपये में मेरा पूरा टेबल कितना जगमगा रहा है। जब इसमें मैं खाना सर्व करूँगी तब तो मतलब गेस्ट या हम लोग खुद भी खाएं, अगर हमारी खुद की फैमिली भी खाए तब भी उनको बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए, ये कैसरोल है, मैंने इनके ये लिड्स हटा रखे हैं। और ये देखिए, हर एक कैसरोल के लिए एक सर्विंग स्पून है बड़ी वाली, इस ये देखिए। और ये अगर आपकी कोई तरी वाली है तो उसके लिए भी ये कितनी अच्छी एक चमची टाइप का, मीन्स चमचा टाइप का कुछ बड़ा स्पून दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये कितना प्यारा लग रहा है फ्रेंड्स, और इसकी क्वालिटी वाकई लाजवाब है। ऐसा नहीं कह सकते कि कम पैसे में आपको कुछ काम चला हुआ है। फ्रेंड्स, मैंने 7,500 रुपये में स्टार सीजे से परचेज़ किया था और उसकी क्वालिटी भी अच्छी नहीं थी, तो मैंने उसे वापस कर दिया क्योंकि मैंने कई बार रिप्लेसमेंट कराया, उसके बाद भी उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं आई। और ये देखिए फ्रेंड्स, सिर्फ 2200 रुपये में मेरे कितने सारे मीन्स की पैसे की सेविंग हो गई। अगर इसे मैं कहीं से इन्वेस्ट करूँगी तो मुझे अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। मेरी जो डाइनिंग टेबल है बिल्कुल खिल गई है, और जब इसमें खाना डालेंगे, हम लोग खाएंगे, हमारी फैमिली खाएगी, तब तो इस डिनर सेट का जवाब ही नहीं है। तो कितना प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं इस डिनर सेट को। अगर आप इसे अमेज़ॉन से परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दूँगी, आप इसे वहाँ से फॉलो कर लीजिएगा। मेरा कहना यही है, हाई प्राइस में आप मत खरीदिए, हमेशा डिस्काउंट आते रहते हैं। आप अपने हार्ड मनी, जो आप इतनी मेहनत से पैसे को कमाते हो, उस पैसे को बचाइए। अगर जब अच्छी डील, एक अच्छा प्रोडक्ट अच्छी डील में मिल सकता है तो अपने हार्ड मनी को क्यों यूं ही वेस्ट करना। तो आप उसे जब अच्छे डील में आ जाए, अगर आप इसे 2,500 रुपये में परचेज़ करेंगे तब भी ठीक ही रहेगा। अगर आप इसे 3,000 में भी परचेज़ करते हो तो ये फिर भी वैल्यूएबल है। फिर भी फ्रेंड्स, सेविंग होती है। आप चाहे कितने रुपए की भी बचाएं, उसे एक जगह से सेव करके दूसरी जगह अच्छे कामों में लगा दीजिए, अपनी खुद के इन्वेस्टमेंट में लगा दीजिए। सेविंग करना बहुत अच्छा होता है, आपके ही काम आनी है। और आप अगर कहीं चैरिटी वगैरह करते हैं तो और भी अच्छी बात है। आप एक जगह से सेव करिए, दूसरी आप उसको दान कर दीजिए। ये मेरी तरफ से पूरे 10 on 10 मार्क्स ले लेता है। आप देख सकते हैं इस डिनर सेट ने मेरी पूरी डाइनिंग टेबल को कवर कर रखा है। अगर आपके घर में 6 मेंबर हैं तो उनके लिए ये जो 61 पीसेस का जो डिनर सेट है सफिशिएंट होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये 61 पीस का डिनर सेट पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। बेल बटन ज़रूर दबाएं जिससे आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिलती रहेगी, और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अनबॉक्सिंग, रिव्यूज़ और DIY हैक्स के साथ। टिल देन, बाय बाय, टेक केयर।